اعظم موجود ہیں شہر میرٹھ میں۔ ناظرین، ماہ رمضان میں جس طرح سے روزے کے اہتمام کے ساتھ عبادتوں کا اہتمام کیا جاتا ہے، اسی طرح سحر اور افطار کے لیے خاص طور پر تیاری کی جاتی ہے۔ گھروں میں مختلف قسم کی اشیاء تیار کی جاتی ہیں سحر اور افطار کے لیے، اور اسی کے ساتھ یہاں کے بازار بھی مختلف اشیاء سے گلدار ہو جاتے ہیں، سج جاتے ہیں، اور خریدار نماز الظہر کے بعد یہاں آ کر خریداری کرتے ہیں افطار کے لیے اور سحر کے لیے، اور یہ سلسلہ روزے سے کچھ وقت پہلے تک جاری رہتا ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں ماہ رمضان میں کیسی ہے شہر میں سحر اور افطار کی رونقیں۔ افطار کی دعوت کا اس طرح مزہ لینا، افطار کی دعوت کا اس طرح مزہ لینا، افطار کی دعوت کا اس طرح مزہ لینا، افطار کی دعوت کا افطار کی دعوت کا اس طرح مزہ لینا۔ رمضان رحمتوں اور برکتوں کا مہینہ ہے جس میں تمام تر معمولات زندگی کی ترتیب بدل جاتی ہے اور انسان کے کھانے پینے کے معاملات میں بھی نمایاں تبدیلی دیکھنے کو ملتی ہے۔ دن بھر روزہ رکھنے کے بعد روزہ دار کے لیے متوازن غذا بے حد ضروری ہے۔ شہر میرٹھ میں عصر کی نماز کے بعد بعض حضرات بازار کا رخ کرتے ہیں اور افطار سے متعلق ضروری اشیاء خرید کر گھر واپس آتے ہیں۔ گھر کے ہر کے علاقے میں یہ کھجور ہے، دہی کی پکوڑیاں ہیں اور افطاری ہے، اور اللہ کی رحمت سے ہر چیز ملتی ہے یہاں پہ۔ پپیتا ہے، خربوزہ ہے، تربوز ہے، ہر چیز بہت بڑھیا ملتی ہے۔ شام کے عصر کی نماز کے ٹائم آ جاتے ہیں زیادہ تر، ویسے سارے دن پردیسی آم کا پکتا ہے، ویسے عصر کے ٹائم میں شہر کھلتا ہے یہاں پہ، اور ویسے پردیسی ہر وقت آنا جانا رہتا ہے یہاں پہ، اور اللہ کی رحمت رہتی ہے یہاں پہ۔ ماشاء اللہ کوئی 15-20 ورائٹی کھجور آتی ہے، اور کھجور کی ورائٹی تو آم سے بھی زیادہ، جس آم کی ورائٹی ہوتی ہے نا اس سے زیادہ کھجور کی، اور شاید تو رس گلا پسند کر رہا ہے اس ٹائم۔ گھنٹہ پکوڑی بہت دور دور سے آتا ہے، کم سے آئے ان کی پکوڑی ہوں گے۔ آپ کی سب چیز خاص ہے، لیکن یہاں کی میرٹھ کی پکوڑی خاص ہے، اور یہ اسپیشل میرٹھ کا ان کا تحفہ ہے میرٹھ کا، اور اس سے کھانے سے بہت مزہ آتا ہے روزے کے بعد میں، روزے تیاری میں کھایا جاتا ہے۔ آپ بھی کھائیے گا، ہمارا میرٹھ کی شان ہے، اور میرٹھ کی نامی گرامی پکوڑی ہے۔ مجھے یہاں کا کم سے کم روزگار کم سے کم 100 سال ہوگا میرے والد کو، مجھے یہ دیکھ بڑے ہوتے ہیں، دہی کی پکوڑی ہوتی ہیں، آلو کی ہوتی ہے، پلیٹ ہوتی ہے، انڈے کی ہوتی ہے، پھر ادھر تیار میں استعمال ہوتی ہے کھجور وغیرہ، فروٹ، اور یہ دہی بڑے کہ رمضان شریف میں ہمارے چلتے ہیں۔ میرے رمضان میں بہت اچھی رونق ہے، اور لوگ رمضان کے لیے روزہ افطاری کے لیے آتے ہیں، تاکہ پردیسی کے تو پیار اس کی وجہ سے لوگ لہسن کو زیادہ پسند کرتے ہیں، کیونکہ ٹھنڈا پہنچ جاتی ہے، تو کچھ میرے یہاں بالکل پیور ملتی ہے، میرے یہاں بالکل پیور لسی ملتی ہے، تو یہ دودھ ملتا ہے میرے یہاں دودھ چیز کوئی نہیں ملتا۔ اور میری 120 سال پرانی دکان ہے، میرے دادا نے بنی، میں آفتاب علی لسی والے، میرے بعد عظمت تقارت علی، ہم سب بیٹھتے ہیں۔ دوسری جانب گھر میں موجود خواتین عصر کی نماز کے بعد سے افطار کی تیاریوں میں مصروف ہو جاتی ہیں۔ افطار کی تیاری کرتے وقت گھر کے ہر فرد کی پسند اور ناپسند کا خاص خیال رکھا جاتا ہے۔ ایسا ہے، ہم لوگ پورے دن جو ہے خالی پیٹ رہتے ہیں روزے کے، اور ہم لوگ کچھ کھا پینے کی مطلب ایسے کچھ چیز نہیں لے سکتے ہم لوگ، اس لیے ہم شام سے تھوڑا سا اپنا کھانا بنانے کے لیے تیاری بھی رکھتے ہیں، اور اس میں تھوڑی ہلکی چیزیں بھی ہو جاتی ہیں، تھوڑی ہیوی چیزیں بھی ہو جاتی ہیں، اور اپنی پسند کی بھی چیزیں ہوتی ہیں، جتنے لوگ ہوتے ہیں ان سب کی پسند کی چیزیں بھی بنتی ہیں۔ تو ہم لوگ عصر کی نماز کے بعد اپنا تھوڑا عبادت اور کر کے اس کے بعد ہم لوگ کھانا بنانے میں لگتے ہیں، کچھ چھولے بنتے ہیں، پکوڑے بنتے ہیں، اور کافی چیزیں ہم لوگ جیسے سموسے ہیں، فرائی چیزیں، کافی فروٹ چاٹ بھی ضروری بناتے ہیں ہم لوگ، تاکہ ہم لوگوں کو اس سے زیادہ طاقت رہے۔ تو اس لیے ہمیں ضروری ہوتا ہے کہ ہم لوگ کچھ ایسی چیزیں لیں، اس وقت ایسی ڈائٹ لیں کہ جو جلدی بھی ہضم ہو جائے،
और सबसे पहले हम उसे खजूर से ही रोज़ा खोलते हैं। आज हम लोगों ने पकौड़े बनाए हैं, छोले बनाए हैं और ब्लैक पकौड़े बने हैं, काफ़ी चीज़ें बनी हैं जिससे जो स्वीट्स में भी है, रसगुल्ले वगैरह बनाए गए हैं जिससे कि हम लोग सब घर के लोग हैं तो सब जितने लोग हैं तो अभी अलग अलग चीज़ बना लेते हैं और सब पी के फिर बैठ के खा लेते हैं उसको रोजे के टाइम। इसलिए हमारा जो है काफ़ी वैरायटी बन जाती है इस तरह से। अब सब लोग अपनी अपनी पसंद की भी हो जाती है और सब मिक्स भी हो जाती है। इस तरह से हम लोग काफ़ी चीज़ें बना के उस टाइम का रोज़ा खोलते हैं सब लोग बैठ के एक साथ। बनाने के बाद ज़्यादातर हम लोग असर के बाद ही शुरू करते हैं बनाना, क्योंकि उसके बाद पूरा दिन इबादत में रहता है। फिर ज़्यादातर कोशिश रहती है कि हर तरह की चीज़ें हों, मीठा भी हो, नमकीन भी हो, और ज़्यादातर कोशिश ये होती है कि जो चीज़ बने वो हेल्दी हो और जल्दी डाइजेस्ट हो जाए। बाकी आज खास मीठे में तो रसगुल्ले बनाए हैं हम और ब्रेड बड़े बनाए हैं, आलू की टिक्की है और फ्रूट्स ज़रूर होते हैं साथ में, कि काफ़ी रिफ्रेशमेंट और हेल्दी भी रहते हैं फ्रूट्स, काफ़ी रिफ्रेशमेंट होती है फ्रूट्स तो ज़रूरी है, फ्रूट चाट तो ज़रूरी होता है। का लोग एहतमाम करते हैं उसी तरह से खास तौर पर इफ्तार सहर का एहतमाम किया जाता है और इफ्तार के लिए कई सारी अशिया होती हैं जो बाजार से आती हैं, ज़्यादातर जो खातन उनका भी बनाती हैं और ये सिलसिला जो है वो असर की नमाज के बाद से शुरू हो जाता है और रोज़ा इफ्तार से पहले ये दस्तरखानों पर सज जाती है। इसमें देखिए आप यहाँ पर देख रहे हैं जो पकौड़ा है और जलेबी और नामकारी से बाहर से आए हैं, लेकिन बाकी और सारी चीज़ें ये घर में तैयार की गई हैं और इस तरह से जो घर की खातन है उनका काम जो है वो उनकी शेड्यूल चेंज हो जाता है रमज़ान में और वो तो उनको रोज़ा रखने के साथ इबादत करने के साथ इफ्तार का भी अहतमाम करना होता है, तो इसलिए उनकी मेहनत ज़्यादा है। लेकिन ये रमज़ान की बरकतें हैं जो दस्तरखान पर भी नज़र आती हैं और मेहनत करने के बाद एक सुकून का जो सुकून है वो चेहरे पे खवातीन जो नज़र आता है ये रमज़ान की बरकत है। शहर मेरठ में अफ्तार के दस्तरखान को मुख्तलिफ अकसाम के मशरूबात, मौसमी फल, सबकी चनी की खजूर और बेसन से तली पकौड़ियों वगैरह से सजाया जाता है। गर्मी ज़्यादा होने की वजह से मुख्तलिफ अकसाम के मशरूबात हर दस्तरखान की जीनत बनते हैं। अपने जायके के एतबार से मुनफरिद गुरु जी का खस और वो सीरा लोगों की खास पसंद करता है। इफ्तार के वक्त इसका इस्तेमाल रूह को तरोताज़ा रखता है और तकबीर बख्शता है। मैं घर में मोस्टली शरबत बना लेती हूँ, तो शरबत बहुत मेन होता है क्योंकि पानी की कमी हो जाती है रोज़ा रखने की वजह से, तो हम मोस्टली यही खाते हैं गुरु जी नेचुरल रोज़ सिरप। ये बहुत ताकतवर होता है और पानी की कमी बहुत जल्दी पूरी करता है और ये बहुत आसानी होती है इसे बनाने में और आप आराम से इसे बना सकते हैं। बस पानी और इसमें चीनी मिलाने की ज़रूरत होती है। इसे पी के एकदम से बहुत ऐसा लगता है कि हमें रिफ्रेशमेंट और ताकत आ जाती है हमारे अंदर, हमारे जो पानी की कमी हुई होती है पूरे दिन भर में पूरी हो जाती है। ये बहुत आसान होता है इसे बनाना, बस इसमें ये दो चम्मच ये मिलाना होता है रोज़ सिरप या दूसरा हम ये भी मिला सकते हैं हल्स वाला सिरप, बस इसमें गिलास में ये मिलाएंगे और पानी मिला के आइसक्रीम मिलानी है, इसमें शक्कर मिलाने की ज़रूरत नहीं होती और ये बहुत आसान होता है। इफ्तार से कबल सभी लोग बारगाह इलाही में खास दुआएं करते हैं। इफ्तार के वक्त का ये मंजर बड़ा ही रूहानी और नूरानी मालूम होता है। इफ्तार से पहले दुआ मांगनी चाहिए, मांगते भी हैं और इसके बहुत बड़ी फजीलत है उसकी, और इसके अंदर इस्लाम के अंदर सबसे बड़ी बात यह है कि पाँच चीज़ रुपये ही टिका हुआ है, रोज़ा, नमाज, ज़कात, हज और तौहीद, तो इन सब चीज़ों को मिलाकर ही इस्लाम बना है। रोज़ा जो है बहुत ज़रूरी चीज़ है सभी मुसलमानों के लिए, फ़र्ज़ किया गया है और इसके बगैर पूरा इस्लाम नहीं होता।
अपने कारोबारों में भी लगे रहते हैं और हृदय भी पूरा करते हैं। इन सब इसी के बाद अल्लाह ने हमारी जो मुश्किल हैं वो दुआएँ हैं हमारे जो दुआएँ हैं उन्हें कबूल करता है और इसी पे हम पाबंद हैं और इसी को हम सब सही लगते हैं। शहर मेरठ में अफ्तार के साथ साथ शहरी के भी खुसूसी इंतजाम किए जाते हैं। यहाँ शहरी में लोग हल्का खाना पसंद करते हैं, खासतौर पर शहरी में दूध के साथ फैनी और खजरे का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा शहर के मुख्तलिफ इलाकों में शहरी के बाद होटलों में शहरी के खास इंतजाम किए जाते हैं। ये शहरी मंडली की दुकानें रमजानों खास तोहफा है और खास तौर पर खा जाता है रमजानों में। और जैसे शहरी हो गई खजरा हो गया सिवैये हो गई, ये रमजान का खास तोहफा है। और ये खजरा है ये दूध के लोगों में खाया जाता, ये फैनी है ये तो खाई जाती है, ये ब्रेड है, ये दूधियाँ शेरी में और जोहर के बाद ही खरीदारी होती, फिर मगरिब के बाद खरीदारी होती है, खास तौर पर खाई जाती है रमजान। माह रमजान में मेरठ के लोगों की मशहूर गुजा शीरमाल है। गुजा इफ्तार के बाद लोग मुख्तलिफ होटलों का रुख करते हैं और रमजान की इस खसूसी गजा शीरमाल से लुत्फ अंदोज होते हैं। शीरमाल को दूध असली घी चीनी और मेवा से तैयार किया जाता है। खासियत तो रमजान शुरू होते ही यहाँ पर शहरी के इफ्तारी के बाद शहरी तक भीड़ लगी रहती है और ये हमारे मेरठ में बहुत मशहूर शीरमाल है और ये हमारा छात्र गेट का एरिया जो है ये हमारा बहुत पुराना एरिया है। पूरे आसपास के शहर के लोग ही नहीं यहाँ पर आसपास के ज़िलों के लोग भी आके बहुत अच्छी तादाद में यहाँ से शीरमाल लेकर जाते हैं। रमजान के महीना खास तौर से शाम को जब रोज़ा खोलने के बाद खाने पीने का सिलसिला शुरू होता है, खुदा का शुक्र अदा करते हैं और वो इतनी अच्छी अच्छी नेमतें हम लोगों के लिए देता है जिसका हम शुक्र अदा नहीं कर पाते हैं। आप अगर देखें पुराने वक्त से ही जो इंडियन चीज़ हैं उसमें शीरमाल का बहुत बड़ा नाम है और ये एक ऐसी स्पेशल रोटी बनाई जाती है जो बिना सब्जी और सालन के भी खाई जा सकती है और पेट भरा जा सकता है। इसको इफ्तार खाइए और शहरी के वक्त में भी खाइए, लज्जत उतनी ही है। रमजान में तो यहाँ की कुछ अलग ही होता है कि यहाँ की जो बरकतें हैं जो अलग सी जो रौनक है वो बिल्कुल है। तो कुछ कह ही सकते कि जो महीना है इस महीने की जो बरकतें हैं वो कोई हिसाब इतनी नहीं मिलती जितनी से एक महीने में मिलती। मैं सौ शीरमाल लेने आया हूँ ये आपके सामने और वहाँ जो तीन पाँच दस इनकी सबसे बड़ी क्वालिटी आप इनके शीरमाल फ्रिज में रख दीजिए, निकालिए माइक्रो में करिए वही चीज आठ दस दिन तक इनके शीरमाल में आपको देगी। और ये तो ट्रेन की क्वालिटी थी आप क्वालिटी है ये इनकी खास बात है। हाजी नूर साहब पिछले साल अलहमदिल्ला शीरमाल बनाते हैं और ख़ास तरीके से रमजान शरीफ के महीने में कुछ इसके अंदर और लग जाते हैं। सुबह को ये स्टार्ट करते हैं और रात के दो या तीन बजे तक ये अपना प्रोग्राम यहाँ पर इसी तरह से भीड़ रहती है। और अलहमदिल्ला ये महीना रमजान शरीफ का जो आता इसमें कोई कमर्शियल माइंड से नहीं, लोगों की खिदमत के लिए इसमें हम खिदमत करते हैं। शीरमाल का इस्तेमाल शहरी और इफ्तार दोनों में किया जाता है। लुत्फ़अंदोज़ी का ये सिलसिला वक्त सहर फज्र की अज़ान के साथ खत्म होता है। इफ्तार की दावत का इस तरह मजा लेना, इफ्तार की दावत का इस तरह मजा लेना।
پروگرام کے اگلے حصے میں ہم آپ کو دکھائیں گے یہاں کے بازاروں کی رونقیں کس طرح سے ماہ رمضان سے یہاں پہ عید کی خریداریوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. فی الحال وقت ہے ایک بریک کا، لیتے ہیں چھوٹا سا بریک، بہت جلد آتے ہیں.